क्या हाल है आपका। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मटन। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम मटन बना रहे हैं। ऑलमोस्ट हाफ के जी मटन है और इसमें मैंने 2 प्याज डाले हैं और साथ में ही मैंने हल्दी डाल दी है और मैं साथ में इसमें ज़ीरा भी डाल दूँगी, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि जर्मनी में जितना भी ऑलमोस्ट मटन आता है तुर्किश शॉप से हम लोग लेते हैं तो उसमें काफ़ी हीक आती है। तो वो बड़ा लाइक स्टार्ट में जब हम आए थे तो हमें बहुत प्रॉब्लम होती थी खाने में, हम लोग मटन खा ही नहीं सकते थे। तो ये है कि अब थोड़ा सा डिफरेंट करके करते हैं। जहाँ मटन में हीक आ रही हो या आपको फील हो रहा हो कि इसमें हीक आएगी, तो आपने ये करना है कि सबसे पहले ऑयल में आपने मटन डाल देना है। वैसे मैं तो किसी भी किस्म का गोश्त हो तो मैं ऐसे ही बनाती हूँ। और इसमें घी में मैंने सबसे पहले थोड़ा सा स्लो फ्लेम पे मैंने इसको फ्राई किया है। फिर मैंने इसमें प्याज डाली है और साथ में मैंने इसमें अब नमक डाल देना है। साथ में हल्दी और ज़ीरा डाल दिया था, वो अच्छे से फ्राई हो गया। अब मैं इसमें नमक डाल दूंगी। आप अपना हस्बे ज़ायका नमक डाल लें। फिर इसमें मैंने डालना है ये वाली कुटी हुई चिली फ्लेक्स जो हैं, ये डाल दी हैं मैंने। मैं थोड़ा कम हम लोग यूज़ करते हैं चिलीज़, क्योंकि बच्चे नहीं खाते और हम खुद भी इसके यूज़ टू नहीं है, हमें खुद भी इतना आदत नहीं है चिलीज़ खाने की। और इसमें अब मैंने डाल देना है कुटा हुआ धनिया। ये घर में ही मैंने पीसा है। बहुत बेहतर होता है कि आप होल वाला लेके कोरिएंडर उसको घर में पीस लें, क्योंकि आपको पता होता है कि आप क्या खा रहे हैं। इसमें मैं ये वाली पेपर डालूंगी, यानी ब्लैक पेपर्स। यहाँ पे ऐसे करके मिलती है, वैसे मैंने जो है ये पीस के रखी हुई है। मुझे अच्छा लगता है थोड़ा ग्राउंडेड सी हो, बहुत ज़्यादा बिल्कुल ही ना हो पीसी हुई, ताकि नज़र ही ना आए। मुझे ऐसे थोड़ी थोड़ी लगती है। थोड़ी सी ये डाल दूँगी। अब इसको मैं भून लूँगी। मे भी इसमें मैं थोड़ा सा योगर्ट भी डाल दूँ। और इसको अगर आप चाहें तो आप थोड़ा सा कलर के लिए थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं कलर के लिए। अदरवाइज़ कलर इतना कोई ख़ास नहीं आएगा, क्योंकि चिली फ्लेक्स का कलर नहीं आता बहुत अच्छा। तो ये देखें आप, ये वाली लुक आ रही है इसकी। अब इसमें मैं इस तरह हाफ करके टमाटोज़ जो है वो डाल दूँगी इस तरह। ये क्योंकि मैंने ये करना है, इसको मैंने हल्की आंच पे रख देना और फिर जो टमाटोज़ हैं उनके जो हैं 5 मिनट्स बाद उसके जो छिलके हैं वो स्टीम की वजह से अलग हो जाएंगे, तो मैं वो निकाल लूँगी। क्योंकि मुझे मटन में टमाटोज़ अच्छे नहीं लगते, छिलके वगैरह आए तो इतना किसी भी गोश्त वगैरह में। ये टिप है, आप थोड़ी देर बाद देखिएगा कि बिल्कुल ही अलग हो जाएंगे। हम हल्की आंच पे इनको रखेंगे, या मैं वेट लगा दूँगी थोड़ी देर के लिए, मे बी 1 और 2 मिनट्स के लिए। तो ये इसमें मैंने 3 या 4 टमाटर डाले हैं, आप 3 या 4 टमाटर डाल दें। ये मैंने वेट लगा दिया इसको। ये मैंने इसको वेट लगा दिया है बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। मैंने कोई पानी नहीं डाला, कुछ भी नहीं। 1 मिनट के बाद या 2 मिनट के बाद मैं इसको उतार लूँगी। ये देखें व्यूअर्स, ये देखें ये कैसे उतर रहा है 2 मिनट्स बाद वेट लगा के। या आप ऐसे स्टीम पे भी 2-3 मिनट्स या 5 मिनट्स रख सकते हैं। और ये सारा इसका छिलका मैंने उतार दिया है, निकाल लिया है। फिर इसको मिक्स करके मैं पानी डालूँगी और फिर वेट पे लगा दूँगी जितनी देर ये गलता है। इस स्टेज पे मैं इसको थोड़ा सा भून लूँगी और भूनने के बाद इसमें मैं पानी डाल के बस इसको गला लूँगी जितनी देर में ये गलता है। तो आप कलर देख लें कितना अच्छा कलर लग रहा है इसका। तो बस थोड़ा सा मैं इसको भूनूंगी और भूनने के बाद इसमें मैं पानी डाल दूँगी। इस स्टेज पे मैंने इसमें पानी डाल दिया। मैंने इसमें पानी ज़्यादा नहीं डाला क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा शोरबे वाला नहीं चाहिए। और यहाँ पे हमारे कुकर जो हैं वो
जल्दी से वो हो जाते हैं, गोश्त वगैरह गला देते हैं, तो इस वजह से मैंने इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला। मुझे मोस्टली 5 मिनट्स या 6 मिनट्स लगेंगे और मेरा गोश्त गल जाएगा, तो मैंने उस हिसाब से पानी डाला है। आप अपने कुकर के हिसाब से पानी डालें। और ये मटन की फाइनल लुक, इस पर थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए मैंने धनिया डाल दी है। और हमें थोड़ा शोरबा अगर हो, थोड़ा सा हो, तो उसमें हमें मेथी अच्छी लगती है, तो मैंने इसमें सूखी मेथी भी डाल ली है। आपको पसंद है तो आप डाल दें, अगर आपको नहीं पसंद तो मत डालें। तो जी गाइस, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आप सब लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर यस तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बिग थम्स अप दें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो हमें बड़ी भूख लग गई है, तो मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।